नमस्कार दोस्तों, आज हम बहुत ही अहम जानकारी बताने जा रहे हैं जो किसी किसी को ही पता होता है इसके बारे में कि ये जो पंप होता है ये डीबी इसकी जो होती है डिलीवरी वाल्व कैसे चेक करें और इंजन स्टार्टिंग प्रॉब्लम और लोड लेने में कई तरह की दिक्कतें होती हैं। तो दोस्तों लास्ट तक वीडियो देखें, आपको हम पंप के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे और उम्मीद है कि आप लोगों की समझ में आएगी बात और ख़ुद अपना इंजन चेक कर सकते हैं कि इसमें क्या दिक्कत आई है। तो दोस्तों वीडियो पर चलते हैं। देखिए दोस्तों, क्या होता है कि डीबी जो है वो दो प्रकार से काम करती है। एक जब मेंटेनेंस में काम करती है तो आपका इंजन स्टार्ट होगा, लोड लेगा, हर काम होगा। और एक होती है कि आप जब नोजल को यानी कि ऑटोमेजर को बाहर निकाल लेंगे, फिर पंप से बांधेंगे तो आपका जो नोजल है यानी कि ऑटोमेजर है वो बहुत अच्छी तरह से काम करेगा। पूरा का पूरा जो फॉग है वो बनाएगा, यानी कि जैसे ही पंप देगा वैसे ऑटोमेजर डीजल को उड़ा देगा। ये दोस्तों बाहर की बात है, आपकी डीबी गड़बड़ है फिर भी, लेकिन उसको जब आप अंदर बांध देंगे हेड के अंदर, तो जब उसको कंप्रेसर में होगा तो वही डीबी फिर डाउन हो जाएगी और काम नहीं करेगी। तो आप परेशान हो जाएंगे और आपका इंजन नहीं स्टार्ट होगा, क्योंकि बार बार आप जब नोजल को बाहर निकालेंगे तो सही से काम करेगा। बट आप जब हेड के अंदर बांध देंगे तो वही नाजल, वही डीबी, वही प्लंजर काम नहीं करेगा और आपका नाजल और प्लंजर ये सही होगा एलिमेंट, लेकिन जो डीबी है उसकी हरकत होगी। तो इसको हम चेक करने का तरीका बताते हैं, बहुत सरल तरीका ये बताएंगे हम आपको। इसको चेक करने के लिए आप क्या करें, आप नाजल को बाहर निकाल लें, यानी कि ऑटोमेजर को हेड से बाहर निकाल लें और प्रेशर पाइप से बांध लें। ध्यान से सुनना। और उसको बांधने के बाद में जो ऑटोमेजर में ऊपर एडजस्टर लगा होता है जिससे कि तेल को कम ज़्यादा किया जाता है, वो लगभग सब पंपों में होता है। उससे आप पूरा उसको टाइट कर दें, उस एडजस्टर को पूरा टाइट कर दें और पूरा टाइट करने के बाद में आप इंजन को घुमाएं। और अगर आपका नोजल तेल दे रहा है तब तो समझ लेना कि आपकी डीबी सही है, डिलीवरी वाल्व जो है आपकी सही है। और फुल टाइट करने के बाद में घुमाने पर अगर वो तेल नहीं दे रहा है और कट कट की आवाज़ कर रहा है तो ये समझ लेना कि डीबी जो है वो बेकार हो चुकी है और वो डीजल चढ़ाने के बाद में रोक नहीं पा रही है और डीजल वापस हो रहा है, ये आप समझ लेना। तो दोस्तों आपकी डीबी जो गड़बड़ हो जाए तो उसका भी हम सिस्टम बताते हैं कि कैसे सही होगा, क्योंकि आप जब बदलें तो डीबी और नोजल प्लंजर सब साथ में बदलें, ये हमेशा करें, क्योंकि एक एक चीज़ बदलेंगे तो मैच नहीं करेगा। तो इसको जब वो लीकेज कर जाए तो उसके लिए आप क्या करें, इसके लिए एक फाइबर का छोटा सा वार्सल आता है उसको लगा दें। और मेन चीज़ इसकी जो स्प्रिंग आती है जो डीबी के ऊपर और गट्टा में लगाई जाती है उसको आप नई ले लें और ये देख लें कि वो छोटी ना हो, हल्का साइज में ओवर साइज हो, उसको लगा दें। आपकी डीबी नई जैसे काम करेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे हमारी आने वाली हर एक वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।